I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame, a past we simply let fade. Oh, what I नमस्कार दोस्तों, TRCD चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। और वक्त हो गया है दिन की सबसे बड़ी बहस का, यानी गोट फार्मिंग का दोस्तों। तो दोस्तों आज हम आए हैं दोस्तों अनिकेत ठम के गोट फार्मिंग में। ठीक है दोस्तों, तो इन लोगों ने मुझे एक चौंकाने वाली बात यह बताई कि सिरोही जो बकरी है दोस्तों, सिरोही बकरी बिजनेस के लिहाज से काफ़ी फ़ायदे का सौदा माना जाती है दोस्तों। तो इसका नाम खासकर राजस्थान के सिरोही जिले के नाम पर पड़ा है दोस्तों। इन्होंने सिरोही जो बकरी है वो जयपुर, अजमेर और यूपी में इस ब्रीड की बकरी पाली जाती है दोस्तों खासकर। और इस बकरी की खासियत यह है कि वो कड़े से कड़े मौसम में भी पल बढ़ जाती है, मतलब कड़े से कड़े मौसम में भी वेट जो है अपना गेन करती है। जो अनिकेत ठम के है वो उनकी जो खासकर इंडियन काउंसिल फॉर एग्रीकल्चर रिसर्च में इनका नाम आता है दोस्तों, क्योंकि जो इन लोगों ने इनकी जो कहानी है वो वैसी है। तो इसकी कहानी बताता हूँ दोस्तों। इन्होंने महाराष्ट्र के चंद्रपुर जिले में इन लोगों ने गोट फार्म जब 2001 से चालू किया दोस्तों। तो शुरू करने में उन्हें नुकसान हो रहा था दोस्तों। तब सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ रिसर्च एंड गोट्स के वैज्ञानिक ने इनके गोट फार्म का दौरा किया। तभी वैज्ञानिक ने इनको सलाह दी कि आप सिरोही नस्ल की जो बकरी है वो पाले, जिससे आपको मुनाफा होगा। उसके बाद से जो अनिकेत ठमके का घाटा है वो मुनाफा में तब्दील हो गया दोस्तों। तब से इन लोग सिरोही नस्ल की जो बकरी है वो पाली है दोस्तों। तो बात करते हैं दोस्तों सिरोही बकरी की। तो इस बकरी को खासतौर पर मीट के लिए पाला जाता है दोस्तों। हालांकि यह दूध भी ठीक ठाक देती है दोस्तों। आमतौर पर जो सिरोही बकरी है वो आधा लीटर से लेकर तो 700 ml तक दूध देती है दोस्तों। इसकी दो बड़ी खासियत है। इन लोगों ने मुझे चौंकाने वाली बात यह बताई कि इसकी दो बड़ी खासियत है। एक तो ये गर्म मौसम को आराम से झेल लेती है दोस्तों, और दूसरी यह बढ़ती बहुत तेज़ी से, मतलब ये एक तो जो गर्म मौसम है उसमें अच्छी खासी मतलब झेल लेती है, और दूसरी जो ये वेट बहुत जल्दी गेन करती है दोस्तों तेज़ी से। और इसकी और एक खासियत है, इस बकरी के विकास के लिए चारा वगैरह में जाने के लिए ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ती दोस्तों। तो यह बकरी फार्म में अच्छी से अच्छी पल बढ़ सकती है दोस्तों। आमतौर पर एक बकरी का वज़न 33 किलो और बकरी का वज़न 30 किलो तक होता है दोस्तों। इस बकरी की बॉडी दोस्तों, इस बकरी की बॉडी पर गोल भूरे रंग के धब्बे होते हैं दोस्तों। आपको सबको मालूम है सिरोही नस्ल की बकरी, ठीक है दोस्तों। खासकर तो ये राजस्थान में पाली जाती है। अगर आपका इलाका गर्म हो और सूखा हो तो आप 100% सिरोही बकरी की ब्रीड खरीदकर उसका पालन शुरू कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन बिहार या झारखंड जैसे इलाके में तो फिर क्रॉस ब्रीड लाए दोस्तों, मतलब जैसे कि जामुनपुरी वगैरह होगी, ब्लैक बंगाल वगैरह होगी, वो वहाँ पे अच्छी खासी पड़ जाती है दोस्तों। वैसे तो आपको इनका पालन बंद फार्म में ही करना है दोस्तों, मगर फिर भी ऐसा कर लेने से बच्चे के जो मरने का जो रेट है वो कम हो जाता है दोस्तों। क्योंकि हम आपको बता ही चुके हैं दोस्तों, यह बकरी गर्म और सूखे मौसम में ज़्यादा अच्छी बढ़ती है दोस्तों। अगर आपके पास चराने की जगह नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। यह बकरी की बड़ी खासियत है कि ये फार्म में, मतलब जो बंद फार्म है उसमें भी वेट आराम से गेन कर लेती है। और तीसरी इनकी यह खासियत है दोस्तों, अगर आप सही ढंग से चारा खिलाओगे तो महज चल 8 महीने में यह बकरी 30 किलो तक वज़न गेन कर लेती है दोस्तों, मतलब वज़न बढ़ा लेती है। और 30 किलो तक वज़न बढ़ा लेती है दोस्तों तेज़ी से। यही चीज़ है इस बकरी के मुकाबले में ज़्यादा प्रॉफिटेबल बना देती है दोस्तों। इन लोगों ने मुझे चौंकाने वाली बात यह बताई कि इन लोगों ने जो अनिकेत ठमके है वो जब से इन लोग ने वैज्ञानिक ने इनको सलाह दी कि सिरोही बकरी आप पाले, तब से इन लोग ने सिरोही बकरी की जो पालना वो शुरू कर दिया। तब से इनको प्रॉफिट हो गया दोस्तों। तो बात करते दोस्तों अनिकेत गोट फार्मिंग में। तो इन लोग ने सबसे पहले चालू किया था इन लोग ने दोस्तों जामुनपुरी गोट से। तो जामुनपुरी गोट कैसा है दोस्तों, क्योंकि जामुनपुरी गोट भी अच्छी गोश्त थी पर इनको ज़्यादा मुनाफा नहीं मिल पाया दोस्तों। तो तब से इन लोग ने जब इनको सलाह दी कि आप ये चालू करिए,
तब से इन लोग ने चालू किए दोस्तों। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि बकरी पालन जो कि सही और लेटेस्ट तरीके से किया जाए तो आपको लाभ ही लाभ होगा। ठीक है, मैं आपको आज प्रैक्टिकल तरीके से बताऊंगा कि हम बकरी पालन कैसे करें जिससे हमें लाभ ही लाभ हो दोस्तों, और यह व्यवसाय को आगे बढ़ा सके। आपने यह देखा होगा कि बहुत सारे हमारे किसान भाई हैं जो कि बकरी पालन करते हैं, सही और लेटेस्ट जानकारी नहीं होने के कारण दोस्तों उन्हें ज़्यादा मुनाफा नहीं मिल पाता। तो आज मैंने वो सारी चीज़ें आपको सिरोही नस्ल की बकरी में आपको बताई है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर आपको पसंद आएगा ये वीडियो तो शेयर कीजिए दोस्तों, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। और आप अगर चैनल नए हो, मेरे चैनल में नए होगी तो आपको मैंने सेलिंग वाले 2 वीडियो डाला था दोस्तों, और इस डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ, आप जाके देख लेना दोस्तों। तो दोस्तों बात करते जो अगर आपको गोल्ड फार्म चालू करना है तो आपको सबसे पहले आपको किसी भी फार्मिंग चालू कर कौन सा भी बिज़नेस चालू करने के लिए आपको आमतौर पर एक जगह चाहिए। जगह का चुनाव कर लीजिए दोस्तों, उसके बाद अपना शेड बना लीजिए दोस्तों। ठीक है, उसके बाद क्या करिए दोस्तों, आप अभी शेड में भी 2-3 टाइप है, जैसे प्लास्टिक स्लेटेड फ्लोरिंग है, वुडन स्लेटेड फ्लोरिंग है, और मतलब जो खुला शेड है उसमें मैंने ऑलरेडी ये वीडियो बना चुका हूँ दोस्तों। अगर आपको देखना है तो लिस्ट में जाके देख लेना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद अपन ब्रीड सिलेक्शन करते हैं, ऐसे तौर पे अपन बकरी पालन चालू कर दें दोस्तों। तो देखते रहिए दोस्तों, सब्सक्राइब करें। अगर